ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। அழகான என்னுடைய இரு கண்களுக்கு மத்தியில் ஜொலிக்கக்கூடிய ஆத்மாவாக இருக்கின்றேன். அற்புதமான என்னுடைய ஆத்மா இப்பொழுது பரந்தாமத்தில் உள்ள அமர பாபாவை நான் ஆவாகனம் செய்து கொண்டிருக்கின்றேன். பரந்தாமத்திலிருந்து எனக்கு அமர பாபாவுடைய சர்வ சக்திகளும் என்னுடைய பௌதிக உடல் மீது பட்டு கொண்டிருக்கின்றது. என்னுடைய ஆத்மாவும் இப்பொழுது ஜொலித்து கொண்டிருக்கின்றது. பளபளப்பாக அற்புதமாக அனுபவம் செய்து கொண்டிருக்கின்றேன். என்னுடைய தலையை சுற்றி அந்த தூய்மையினுடைய ஒளிகிரீடம் சுற்றி கொண்டிருக்கின்றது. என்னுடைய ஆத்மா இப்பொழுது ஒளிகிரீடம் ஜொலித்து கொண்டே இருக்கின்றது. இப்படியாக நான் முழுவதுமாக அனுபவம் செய்து கொண்டு நான் பரிசாவாக என்னுடைய உடலை விட்டு வெளியேறுகின்றேன். இந்த உலக ஆத்மாக்களுக்காகவும் சக்திகளை கொடுத்து கொண்டே சென்று கொண்டிருக்கின்றேன். சந்திரன் சூரியனை தாண்டி இப்பொழுது அழகான அந்த அமரக்கதை சொல்லக்கூடிய அந்த நுழைவாயில் நான் அமைதியாக பரிச சொரூபத்தில் நான் இருக்கின்றேன். அமர பாபாவும் அங்கு ஆஜராகிவிட்டார். அவ்வக்த பிதாஸ்டி அவரும் அங்கு ஆஜராகிவிட்டார். மம்மா அவர்களும் ஆஜராகிவிட்டார்கள். ஆஹா, மூவருடைய கைகளை நான் பிடித்து கொண்டு அமரக்கதை சொல்லக்கூடிய அந்த அழகான அந்த தாமரை மலர் மீது என்னை அமர வைத்து மம்மா அவருடைய ஆசீர்வாத கரங்களால் நான் ஆசீர்வாதம் வாங்கி கொண்டிருக்கின்றேன். பிதாஸ்ரீ பிரம்மா பாபாவுடைய அவருடைய ஆசீர்வாத கரங்களை நான் பெற்று கொண்டிருக்கின்றேன். எதிரில் ஆயிரம் தாமரை மலர் மீது ஜோதியாக அமர பாபா அமர்ந்து கொண்டு எங்களுக்கு திருஷ்டி கொடுத்து கொண்டிருக்கின்றார். உண்மருளோடு என்னிடம் பேச வருகின்றார் அமர பாபா. அமர குழந்தையே, மம்மாவுடைய ஒவ்வொரு குணங்களையும் பற்றி உனக்கு நான் சொல்லிக் கொண்டு வருகிறேன். அம்மாவுடைய இந்த சங்கமுகத்தில் அவருடைய பார்வை, அவருடைய திருஷ்டி சக்திசாலியாக எப்பொழுதும் இருக்கும். அவர் எப்பொழுதும் சரி, தினமும் இரவில் அந்த நிலவினுடைய அதாவது சந்திரனை பார்த்து அமைதியாக இருப்பார். அந்த நிலாவை பார்த்து கொண்டு யோகம் செய்து கொண்டிருப்பார். பிராமண குழந்தைகள் யாராவது முன்னால் சென்று அமர்ந்து அவருடைய திருஷ்டி பெற்று கொண்டு விடுவார்கள். அப்படி திருஷ்டி பெற்று அந்த ஆத்மாவும் சரி தியானத்தில் மூழ்கி விடுவார்கள். அந்த அளவிற்கு மம்மாவுடைய யோகம் அமர பாபாவுடன் இருந்தது. அதை நான் உனக்கு நினைவுபடுத்தி கொண்டிருக்கின்றேன் இப்பொழுது. அப்பொழுது அங்கு வரக்கூடிய பிராமண ஆத்மாக்கள் அந்த தியானத்தில் மூழ்கி அவர்கள் அனுபவம் செய்வார்கள். நாலாபுறமும் சரி பிரகாசமோ பிரகாசம். அந்த பிரகாசத்தினுடைய நடுவில் அமர பாபா ஆல்மைட்டி சர்வ சக்திவான் அழகாக அவர்களுக்கு தென்படும். அதுபோல மம்மாவுடைய அந்த யோகம் அமைந்திருந்தது. அவருடைய திருஷ்டி யார் மீது பட்டாலும் அமர பாபாவுடைய காட்சி தென்படும். அந்த அளவிற்கு யோகத்தில் மூழ்கியிருந்தார் அவர்கள். சரி, அந்த ஒரு பாபாவைத்தான் பார்த்து கொண்டிருப்பார்கள். அந்த அளவிற்கு மம்மாவுடைய யோகம் இருந்தது. யாராக இருந்தாலும் சரி அவ்வளவு மம்மாவையே பார்த்து கொண்டிருப்பார்கள். எதிர்ந்து வரக்கூடிய ஆத்மாவும் சரி பாபாவை பார்த்து கொண்டிருப்பார்கள். அந்த சமயத்தில் ஒரு அருமையான உனக்கு ஒரு நிகழ்ச்சியை நான் சொல்லி கொண்டிருக்கின்றேன் கேர். அழகான தாதிமார்கள் மம்மாவுடைய திருஷ்டி பெற்று கொண்டு யோகத்தில் அமரும் பொழுது அவர் கேட்பார், என்ன குழந்தாய், என்ன பாபாவை பார்த்து கொண்டே இருக்கின்றீர்கள் அப்படின்னு கேட்பதுண்டு. அந்த சமயத்தில் அவர் சொன்னார், நான் அதிகமாக தியானத்தில் சென்று கொண்டிருக்கின்றேன்.
பாபாவும் அந்த சமயத்தில் சொல்வார், மம்மா இந்த குழந்தையை வதனத்தை சுற்றி காமித்து விட்டு வா அப்படின்னு சொல்வதுண்டு. அப்பொழுது அந்த யோகத்தில் அமர்ந்து மம்மா பிராமண குழந்தைகளை வதனத்திற்கு அனுப்பி விடுவது உண்டு. அங்கே எல்லா ஆத்மாக்களும் சரி அந்த வைகுண்டத்தை பார்ப்பார்கள். அந்த வைகுண்டத்தில் அந்த சூப்பிரசத்தை அருந்துவார்கள். ஸ்ரீ கிருஷ்ணரும் சரி அந்த ராசலீலைகளை விளையாட வைப்பார். அந்த அளவிற்கு மம்மாவுடைய யோகம் இருந்தது. எப்போதுமே சரி எந்த சேவைக்காகவும் சரி ஒரு பொழுதும் இல்லை என்ற மறுப்பு தெரிவிக்க கூடாது அப்படின்று எல்லா அந்த பிராமண குழந்தைகளுக்கு மம்மா அறிவுறுத்து உண்டு. இதுபோல மம்மாவுடைய யோகம் சரி இருந்தது. மம்மா தன்னுடைய பொறுப்புகளை கையாள விடக்கூடிய விதம் அவ்வளவு அற்புதமாக இருக்கும், அவ்வளவு சக்திசாலியாக இருக்கும், அவ்வளவு மகான் தன்மையாக இருக்கும். அவர் புரிய வைக்கக்கூடிய விதம் அவ்வளவு சக்தியாக இருக்கும். அவர் தரக்கூடிய அறிவுரை தரும் விதி அவ்வளவு விதிபூர்வமாக இருக்கும். அனைவரோடும் சரி அவர் செய்து வந்த நல் அந்த காரியங்கள் சரி, அதனால்தான் இந்த யக்ஞத்தில் மம்மா ஆகிவிட்டார். காரணம் அவருடைய குணம், அவருடைய செயலால் மம்மா ஆகிவிட்டார். இதுபோல அமரபாபா எனக்கு மம்மாவோ எப்படி யோகம் செய்தார், எப்படி மம்மா ஆனார் அப்படின்று எனக்கு தெளிவாக எனக்கு புரிய வைத்து விட்டார். அதனால்தான் மம்மா அவர்கள் தன்னுடைய அன்பு அந்த பாலனுடைய சக்தியால் அனைவருடைய மனதில் இடம் பிடித்தார். அது பார்த்தாலும் சரி பார்க்காவிட்டாலும் சரி அவ்வளவு யக்ன மாதாவாக மாறிவிட்டார். அந்த அளவு மம்மாவுடைய யோகம் இருந்தது. என்னுடைய அமர குழந்தையே நீ புரிந்து கொள்ள வேண்டும், மம்மா அவர்கள் யாராக பார்த்தாலும் சரி அன்பு பாராட்டி விடுவார், இனிப்பு வழங்கி விடுவார், புன்னகை செய்து விடுவார். மற்றவர்களும் சரி புன்னகையும் செய்து வைப்பார். மம்மா இதுபோல இன்றைக்கு மட்டும் கிடையாது சரி நாளைக்கும் வர வேண்டும் அப்படின்னு சொல்வதுண்டு. இதுபோல நிறைய ஆத்மாக்கள் அம்மா சொல்லக்கூடிய அந்த ஞானம் இருந்தாலும் சரி யோகம் இருந்தாலும் சரி எல்லோரும் கேட்க கேட்க மிகவும் நன்றாக இருக்கிறது என்று சொல்வார்கள். ஞானம் கொடுப்பதிலும் சரி யக்னத்திற்கு வரக்கூடிய ஆத்மகளுக்கு நிமித்தமாக இருந்தார். இதுபோல அந்த ஞானத்திலும் சரி யோகத்திலும் சரி எல்லோரும் படிக்க படிக்கலாம் அப்படின்று கூப்பிடுவதுண்டு. மம்மா அவர்கள் தன்னுடைய கர்ம எந்திரங்களை சரி வென்றிருந்தார். யோக எப்படி செய்வது மம்மா எல்லா பிராமண குழந்தைகளுக்கும் சரி கற்பித்திருந்தார். மம்மா அவர்கள் தன்னுடைய அந்த பீடத்தில் அமர வைத்து எல்லோரையும் யோகம் செய்து வைப்பார். பிறகு எதிரில் இருக்கக்கூடிய ஆத்மாவுடைய நிலையை சோதனை செய்வார். அதேபோல அந்த கர்மண சேவை செய்யும் பொழுதும் சரி மம்மா தன்னுடைய நிலையிலே இருந்து மற்றவர்களுக்கு புரிய வைப்பார். இதுபோல மம்மாவுடைய யோகம் இருந்தது. அந்த கர்ம எந்திரங்களை வென்ற ஒரு மகாகாலியாக மம்மா அவர்கள் இருந்தார். மம்மாதான் சரி அந்த யோகத்தை கற்பித்து மற்ற பிராமண குழந்தைகளை ஒரு தகுதியுடைய ஆத்மாவாக மாற்றுவதுண்டு. ஒரு முறை ஒரு பிராமண ஆத்மா
மம்மாவிடம் கேட்டார், மம்மா நீங்கள் இப்பொழுது அந்த சாப்பிடக்கூடிய அந்த கோதுமை சுத்தம் செய்து கொண்டிருக்கின்றீர்கள், இப்பொழுது உங்களுடைய மனதில் எண்ணம் என்ன எழுகிறது அப்படின்னு கேட்டார். அதற்கு அற்புதமான ஒரு பதிலை சொன்னார். என்ன சொல்லியிருப்பார் மம்மா அவர்கள்? நான் கோதுமை சுத்தம் செய்யவில்லை, நான் சாட்சியாளராக இருந்து என்னுடைய கர்ம எந்திரங்கள் மூலமாக சுத்தம் செய்து கொண்டிருக்கிறேன் அப்படின்று சொன்னார். நான் செய்யவில்லை அப்படின்று சொல்லிவிட்டார். செய்ய வைக்கிறேன். அந்த சமயத்தில் எல்லா ஞானம் சரி அவ்வளவு விஸ்தாரமாக கிடையாது. ஆனால் மம்மா பாபாவை பார்த்து பார்த்து எல்லா பிராமண குழந்தைகளும் சரி எப்படி வாழ்க்கையை வாழ வேண்டும் வாழ கற்றுக்கொண்டார்கள். மம்மாவிடமிருந்து எல்லா பிராமண குழந்தைகளும் சரி வாழ்வை அமைத்து கொண்டார்கள், நல்ல பண்புகளை கடைபிடித்தார்கள். காரணம், மம்மா அமர பாபாவுடன் வைத்திருந்த அந்த யோகத்தின் மூலமாக அவர் மட்டும் கிடையாது எல்லா பிராமண குழந்தைகளும் நல்ல வாழ்க்கையை வாழ்ந்து வென்று சென்றார்கள். இதுபோல மம்மாவுடைய வாழ்க்கை இயல்பாக இருந்தது. இந்த சங்கமுகத்தில் அவருடைய சுபாவம் சரி சரளமாக எளிமையாக இருந்தது. நீ கேட்டிருப்பாய் மம்மா அவர்கள் பேசிய அந்த ஒளிநாடாவில் எப்படி சரளமாக அவர் இருந்தார். அவருடைய விவகாரத்தில் இனிமை இருந்தது. அவர்களிடம் எல்லோரும் சரி முன்னேற்ற வேண்டும் என்ற எண்ணம் எப்பொழுதும் மம்மாவுக்கு இருந்தது. ஒவ்வொருவருடைய தகுதிகளும் சரி ஒவ்வொருவருடைய திறமைகளையும் பார்த்து பார்த்து அவர்களுக்கு சுலபமாக இருக்கும் வகையில் அந்த காரியத்தில் மம்மா அவர்கள் ஈடுபடுத்தினார். அதனால்தான் மம்மா அவர்கள் அனைவருக்கும் அந்த தாய் அன்பை கொடுத்து மம்மா ஆகிவிட்டார். காரணம், தன்னுடைய தூய்மை அந்த பிரதிபலனற்ற அந்த அன்பினுடைய சக்தியின் மூலமாக அனைவரும் சரி கவர்ந்து மம்மா ஆகிவிட்டார். புரிந்ததா என்னுடைய அமர குழந்தையே? அதனால் அனைவரும் சரி தன்னுடையவராக மாற்றி அவர் மம்மா ஆகிவிட்டார். அதனால்தான் மம்மா எப்பொழுதும் அந்த சகஜமான அந்த தன்மையே இருந்தது. யாரெல்லாம் மம்மாவை பார்க்கும் பொழுது அவர்களுக்கு அந்த ஸ்ரீ லக்ஷ்மி அந்த ஜெகதம்பா என்ற உணர்வு வரும். அதுபோல் அவர் நடந்திருந்தார். மம்மா யார் மீதும் எவர் மீதும் வெறுப்பு இருக்கவே இருக்காது. எவருடைய அந்த தீய குணத்தை பார்க்கவே மாட்டார். இதுபோல மம்மாவுடைய யோகம் இருந்தது. அதனால்தான் அந்த சந்திர ஒளியில் யோகம் செய்ய வைக்கக்கூடிய விழிப்புள்ள அந்த சாதனையாளராக இருந்தார். எப்பொழுதுமே சரி மம்மா அவர்கள் வாரத்தில் ஒரு நாள் சுப்ரீம் பார்ட்டி அதாவது பெரிய குழுவையாக சேர்த்து மம்மாவுடன் அந்த அமிர்த வேலை யோகம் செய்து வந்தார்கள். மம்மா எப்பொழுதும் சரி அந்த சந்திர ஒளியில் அமர்ந்து யோகம் செய்யும் பொழுது எல்லோரும் சரி மூளைக்கு ஒருவராக அமர்ந்து யோகம் செய்வார்கள். அந்த சமயத்தில், ஆஹா, அமர பாபா அந்த பழைய நினைவுகளை எனக்கு சொல்லிக் கொண்டிருக்கும் பொழுது நானும் மம்மாவுடன் இப்பொழுது அந்த நினைவை நான் ஏற்படுத்தி கொண்டிருக்கின்றேன். இதுபோல மம்மா அவர்கள் அந்த குழுவிற்கு வருவதுண்டு. எப்பொழுது மம்மாவும் சரி அந்த 3:30 மணியிலிருந்து அந்த 4 மணி வரையும் சரி அனைவரையும் யோகம் செய்ய வைப்பார். மம்மாவிற்கு எதிரில் யோகம் செய்யும் பொழுது எல்லா ஆத்மாக்களுக்கும் சரி அந்த ஞானச்சந்திரனுடைய கிரணங்களிலிருந்து அந்த சாந்தி தாமத்தினுடைய அனுபவம் ஏற்படும். எப்படி மம்மா யோகியாக்கியது மட்டுமல்லாமல் மற்றவரையும் சரி தகுதியானவராக ஆக்கிவிட்டார். அதனால்தான் மம்மா அவர்கள் அமிர்த வேளையில் 2 மணிக்கே எழுந்து தனிமையில் அமர்ந்து யோகம் செய்து வருவார். பிறகு 3:30 மணிக்கெல்லாம் தயாராகி வெளியில் வந்து விடுவார். 4 மணி முதல் 5 மணி வரையில் அவர் கூட்டு தியானம் செய்வதுண்டு எல்லோரிடம் சேர்ந்து. இது தினமும் நடைபெறும்.
அதன் பிறகு அவர் காலை கடன்களை முடித்து குளித்து தயாராகுவார். காலை சிற்றுண்டிக்கும் சரி, பிறகு 9 மணிக்கு காலையினுடைய முரளி வகுப்பு நடைபெறும். இதுபோல் நம் அம்மாவருடைய தினமும் சரி, ஞானத்திலும் சரி, யோகத்திலும் சரி, குணத்திலும் சரி, சேவையிலும் சரி, அற்புதமாக தினமும் நடைபெற்று வந்தது. அதன் பிறகு ஒவ்வொரு நாளும் சரி, அந்த யக்னத்தில் இருக்கக்கூடிய ஒவ்வொரு சகோதரிக்கும் சரி, அந்த புனிதமான அந்த கதியில் அந்த பீடத்தில் அமர்ந்து ஞான கருத்தை பற்றி விளக்கம் தருமாறு சொல்வதுண்டு. இதுபோல் நம் அம்மா அனைவரும் சரி, எப்படி சொற்பொழிவு செய்ய வேண்டும், எப்படி வகுப்பு நடத்த வேண்டும் அப்படின்னு கற்றுக் கொடுப்பதுண்டு. அதன் பிறகு எல்லோரும் சேவை செய்வார்கள். பிறகு மாலை மதிய உணவிற்கு பிறகு எல்லோரும் ஓய்வில் எடுப்பார்கள். மம்மா அவர்கள் 5 மணிக்கு அந்த அலுவலக அறையில் அமர்ந்து எக்கினத்தில் உள்ள அந்த உறுப்பினர்கள் எல்லாம் சரி இனிப்பு வழங்குவது உண்டு திருஷ்டி மூலமாக. இதுபோல் எல்லோருக்கும் மம்மாவிடம் அந்த உணவு அந்த இனிப்பு சாப்பிட நினைப்போமோ அப்பொழுதெல்லாம் மம்மாவிடம் சென்று எல்லா பிராமண குழந்தையும் சரி டோலியை பெற்றுக்கொள்வார்கள். இதுபோல் அலுவலகத்தில் மம்மா அவர்கள் காரியத்தில் ஈடுபடுவார். அந்த சமயத்தில்தான் அந்த யக்னத்தில் முரளி எழுதக்கூடிய பிராமண குழந்தைகள் சேவை செய்திருந்தார்கள். பிறகு மாலையில் எல்லா ஆத்மாக்களும் சரி அந்த யோக யுக்தமாக இருந்து தானியத்தை சுத்தம் செய்வது, காய்கறி நறுக்குவது போன்ற யக்ன சேவைகளை செய்து வந்தார்கள். அந்த யோகத்தின் நிலவே சரி. இதுபோல் நம் அம்மா அவர்கள் தினமும் சரி எப்படி யோகம் செய்வார், மற்றவர்களுக்கு யோகம் செய்வது அப்படின்று புரி வைப்பார். புரிந்ததா என்னுடைய அமர குழந்தை? இதுபோல் நீயும் சரி யோகயுக்தமாக இருந்து அம்மா எப்படி நடைமுறை கொண்டு வந்தாரோ அதையும் நீ கொண்டு வர வேண்டும் அப்படின்று அமர பாபாவும் சரி அம்மா அவர்களும் சரி பிரம்மா பாபா அவர்களும் சரி எனக்கு அமர பாபா என்ற வரதானத்தை கொடுத்து கொண்டிருக்கின்றார்கள். அமர பாபா அற்புதமாக ஜொலித்து கொண்டிருந்து அமர குழந்தையே அம்மா பேசக்கூடிய அந்த ஒளிநாடாவை நீ கேட்டுக்கொண்டே இரு, நடைமுறையில் கொண்டு வா அப்படின்று மூவரும் அங்கிருந்து பறந்து விட்டார்கள். एक दुख होता है जो हम कर्म भोगनाएं भोगते हैं, उसी दुख से तो छूटना है ना। ये जो गीत है तो ये भी समझने का है। ऐसे नहीं है कि कांटों से क्या डरेंगे तो उसका मतलब है हम 5 विकार और दुख से क्या डरेंगे। नहीं, ये तो हमारा दुख भोगने का है ना। हाँ, उसी से अपने को छुड़ाने के लिए कोई कष्ट भी उठाना पड़े तो उसी कष्ट से क्या डरेंगे। समझा? जैसे गीता में भी कहा है ना कि जो अभी तुमको अमृत लगता है वो अंत जहर है, उसी जहर से तो डरना चाहिए ना। और जो अभी तुमको जहर लगता है, कठिन लगता है, वो अंत अमृत है, तो उस जहर से नहीं डरना है क्योंकि इसमें अंत सुखदाई है। समझा? पहला डिफिकल्ट लगता है, परीक्षाएं आती हैं, थोड़ा बहुत सितम सहन करने पड़ते हैं। वो तो जो भी आए हैं उन्होंने भी तो कष्ट सहन किए हैं ना, लेकिन वो कष्ट और वो जो हम अपने दुख में कष्ट भोगते हैं उसमें फर्क है ना। अभी गांधी था, गांधी को गोली लगी। हाँ भाई, ये कष्ट, लेकिन ये कष्ट तो उसका नाम हो गया ना भाई, देश की सेवा के लिए। तो देश की सेवा के लिए जिसमें अपनी जीवन उसने जितनी भी अपना सफलता का लिया, तो कहेंगे ना कि उसके सदके अगर जान भी गई या कोई सितम सहन किया तो कोई बड़ी बात नहीं। तो ये कष्ट और वो कष्ट में जो हम भोगते हैं दुख में, उसी में उसमें फर्क है ना। तो ये भी जो गीत है इनका भी अर्थ समझना है। भाई कांटों से क्या डरेंगे, तो ऐसे नहीं है कि इसमें ये तकलीफ है, इसमें ये मुसीबत, इसमें ये सितम सहन, उसे डर कर करके हाँ हम ऐसे ही रह जाए। नहीं,
इसमें तो हमको हिम्मत रखनी चाहिए। अगर इसके लिए हमको कुछ सहन भी करना पड़े तो आ मैदान पर आना है, क्योंकि इससे तो हमारी जीवन बनती है ना। दूसरी देखो, हर दकी सेवाओं में भी जान देते हैं। हाँ, गांधी ने जान दी, नहीं परवाह नहीं की है, चलो कहा बहुत हाँ जान जाएंगी गई, परंतु हद का काम है, उससे कोई वो कंप्लीट प्राप्ति तो नहीं रही ना। तो जब ही कोई हद की सेवा में भी आ इतना रखे, ये तो कंप्लीट प्राप्ति है, उसके लिए अगर थोड़ा बहुत गाली खानी पड़े, सुनना पड़े, कोई कष्ट सहना करना पड़े, दुनिया कुछ बुरा भला कहे या कुछ भी या सहन करना पड़े, तो है कि उसी से नहीं डरना है, समझा। तो ये बातें भी समझने की है। बाकी ऐसे नहीं है कि हाँ दुख आए तेरा भाड़ा मीठा लागे। हाँ ऐसे बहुत है ना, वो कहते हैं कि क्या ऐसे डरना है, आया रोग आया दुख आया ये आया, नहीं नहीं उसका उपाय है तो क्यों नहीं लेना चाहिए। हा? उसी से हम छूट सकते, उसके लिए अगर हमको कुछ सहन करना पड़े तो फिर दूसरी बात। तो ये सभी चीजें समझने की है। बेचारे कहीं इन्हीं बातों का ज्ञान न होने के कारण अब फिर कहीं इसी बातों में ऐसे समझ लेते हैं कि नहीं ये तो ईश्वर ने दिया है, नहीं दुख तो उसको मीठा करके भोगना चाहिए ना, फिर चाहे सुख दे चाहे दुख दे, वो है एक भक्ति मार्ग में किन्होंने फिर ये मार्ग निकला दिए कि तसल्या देने के लिए, भाई दुख तो आया है अभी उसको दुखी करके भोगेंगे तो दुखी होगा, इसीलिए भाई ईश्वर तुमने ये भी दुख दिया है चलो ये भी मीठा है तो जरा हल्का हो जाएगा भार, जरा हल्का हो जाएगा। तो वो तरीके बैठ करके टेम्पररी दिल को जरा थोड़ा तसल्या में लाने के लिए, वो भार हल्का करने के लिए ऐसे ऐसे बैठ करके बनाए, पर तो ऐसे तो नहीं नहीं उसका कोई भाड़ा है, उसने कोई हमको दुख दिया है या उसने कोई हमको दुखी बनाया है जो हम उसका वो दुख समझ कर करके मीठा भोगे, नहीं है तो हमारे कर्म के और हमारे भी उल्टे कर्मों की नतीजा है, तो उसी को तो हमको सुधारना चाहिए ना। तो ये सभी चीजें, पर तो उसको सुधारने का नॉलेज नहीं है ना कि किस तरह से इसको सुधारे, तो आया है तो उसको भाड़ा मीठा करके भोगो, भाई दुखी होकर के भी भोगे, इससे तो ईश्वर का दिया हुआ इसको भी समझे तो चला भोगने में जरा ठंडा रहेगा, नहीं वो तीखा नहीं लगेगा भोगना, तो कहेंगे ईश्वर ने दिया है बस, तो ईश्वर का दिया हुआ तो अच्छा या बुरा फिर ऐसा समझ करके बुरे को भी हाँ अच्छा समझ के चलेंगे। इसी तरीके से वो टेम्पररी अपने को थोड़ा शांति मन को लाने के लिए, तो ये हो गई अलग काल की शांति के तरीके। लेकिन बाप तो हमको बैठ कर कर करके कहते बच्चे प्रैक्टिकल सदा काल के लिए तुम्हारे पास शांति और सुख आवे, वो किस तरीके से आएंगे उन्हीं बातों को समझो। तो वो तो कहते हैं ना कि ये तो दुख मेरा थोड़ी, ये तो तेरा है, इसको तू समझ और समझ कर करके इसी कर्म को तू मत बना जिससे तेरा दुख बनता है। तो ये बनता है पांच विकारों से, माया के संग से, अभी तुम टोटली उसका संग छोड़ दे, ऐसा नहीं थोड़ा संग करो थोड़ा छोड़ो ना, टोटली एकदम एंड सब सरेंडर, हाँ माया का एकदम संग छोड़ दो जिससे बनता ही दुख है, ऐसे नहीं माया से कुछ सुख बनता है, नहीं उसे बनता ही दुख है, तो इसीलिए दुख का तो संग छोड़ देना चाहिए ना। इसीलिए बाप कहते उनका संग ही छोड़ो, अब मेरा संग पकड़ो, तो मेरे से तो कोई ऐसा नहीं है कि थोड़ा दुख थोड़ा सुख, नहीं मेरे से तो है ही सुख, मैं तो सदा सुख दाता हूँ ना, मुझे कहते ही वो सुख दाता, तो अभी मेरा संग पकड़। देखो भक्ति मार्ग में भी जाने न जाने बिना भी तू मेरा संग पकड़ते हो तो भी मैं तुमको अलग काल भी सुख देता हूँ, वो मैं देता हूँ, माया नहीं देती है वो सुख, ऐसा नहीं समझना भक्ति मार्ग में ये माया सुख देती है, वो भी सुख जो है भक्ति में भी मैं ही देता हूँ, क्योंकि ईश्वर अर्थ करते हो ना। देखो भले कोई गरीब को दान करता है लेकिन अंदर में तो ये है ना, गरीब को देगा तो भगवान राजी रहेगा, हाँ फिर भगवान हमको आशीर्वाद करेगा, भगवान कुछ देगा, अंदर में तो वही आता है ना, तो करते गरीब को है लेकिन अंदर याद में भगवान की आती है कि भैया ये भगवान करेंगे तो भगवान कुछ से अच्छा करेगा हमारा, कोई गरीब रोगी की सेवा करेगा तो करेंगे तो मनुष्य की रोगी की, परंतु अंदर में आएगा कि रोगियों की सेवा करने से भगवान हाँ हमारा भी कुछ न ठीक करेगा, कभी रोग नहीं देगा या कुछ हमारा भला करेगा, करेगा कौन हाँ परमात्मा आता है ना बुद्धि में, तो हो गया कि करते हम मनुष्य से हैं लेकिन ईश्वर अर्थ, तो ये हो गया ईश्वर, तो हम भी ईश्वर को इनडायरेक्ट में याद करते हैं, डायरेक्ट करते मनुष्य से हैं परंतु तो इनडायरेक्ट ईश्वर आता है, तो परमात्मा भी इनडायरेक्ट हमको रिटर्न करता है, चाहे किस मनुष्य के थ्रू हाँ
चलो किसी के द्वारा फिर धन की प्राप्ति होगी, चलो धनवान के घर में किसको दिया तो अच्छा दूसरे जन्म में धन मिल जाएगा, ऐसा होगा, कुछ रिटर्न हो ही जाती है। दूसरे किसके रोगी का किया, गरीबों की सेवा की, ऐसे बहुत हॉस्पिटल खोलते हैं, बहुत देखो स्कूल खोलते हैं, विद्या का दान, तो दूसरे जन्म में क्या होगा, वो उसको बड़ी विद्या मिलेंगी, बड़ा डॉक्टर इंजीनियर बैठ को स्टेटस पा लेगा, विद्या का दान किया है ना, तो उसको दूसरे जन्म में कुछ स्टेटस अच्छी मिलेंगी। धन दान किया तो कोई धनवान के घर में जन्म मिलेगा, कोई रोगियों की सेवा की है तो चलो दूसरे जन्म में जरा हेल्थ अच्छी मिलेंगी, ऐसा ऐसा रिटर्न होता है। लेकिन करते तो ईश्वर अर्थ है ना, इनडायरेक्ट तो बुद्धि में ईश्वर आता है, पर तो करते मनुष्य के साथ में, तो फिर इनडायरेक्ट ईश्वर उसको देता है मनुष्य के थ्रू, वो भी मनुष्य के थ्रू ईश्वर को याद करते हैं, ईश्वर भी मनुष्य के थ्रू फिर उसको देता है। इसी तरह से वो तो भक्ति मार्ग चला इनडायरेक्ट वे में, अभी बाप कहते हैं डायरेक्ट, अब तो मैं आया हुआ हूँ ना डायरेक्ट, तो ये अभी तुम्हारा संबंध मेरे से डायरेक्ट है, इसीलिए अभी डायरेक्ट मेरे से तो सदा सुख की प्राप्ति करने की है। और किस तरह से वो बैठा करके अपना सारा बातें समझाते हैं, तो ये अभी अपन उससे डायरेक्ट, अभी कोई इनडायरेक्ट मनुष्य के थ्रू नहीं है, नहीं डायरेक्ट अभी बाप से, तो हमारा कनेक्शन है अभी डायरेक्ट, तो ये ज्ञान मार्ग डायरेक्ट मार्ग है, भक्ति मार्ग इनडायरेक्ट मार्ग है, तो इनडायरेक्ट और डायरेक्ट ये भी तो समझना है, नहीं तो बाप डायरेक्ट आकर के ज्ञान भी डायरेक्ट देता है, किसके थ्रू तो मिल ही नहीं सकता है, मनुष्यों के द्वारा जो मिला उसको ज्ञान नहीं कहेंगे, इसीलिए कहते वो तो भक्ति हुई, लेकिन ज्ञान देता ही मैं हूँ ना, ज्ञान दाता ही मैं हूँ, दाता ज्ञान सागर भी हूँ तो ज्ञान दाता भी मैं हूँ ना, ऐसे नहीं खाली ज्ञान सागर मैं हूँ, ज्ञान दाता है मनुष्य है, नहीं सागर भी मैं हूँ अथवा ज्ञान भी मेरे पास है सब, तो दाता भी मैं हूँ, तो ये सभी चीजें समझने की है ना, ऐसे नहीं है खाली अपने लिए ज्ञान सागर हूँ, मैं अपने लिए ज्ञान रख के क्या करूंगा, मुझे कोई अज्ञान थोड़ी है जो मैं ज्ञान रखूं, चलो हम तुम्हारा सबका ज्ञान मैं अपने पास रख करके कोई फायदा तुमको देऊंगा, तभी तो मेरे पास ज्ञान का भी कुछ नाम होगा, नहीं हम अपने लिए रखें खाली जानता जाए ये चोर चोरी करता है, ये खून खूनी करता है, ये ऐसा करता है, खाली मैं जानता रहूं तो मेरा क्या फायदा हुआ, यहाँ चोर का भी क्या फायदा हुआ, चोर भी चोरी करता ही रहे, मैं खाली जानता रहूं, मैं अंदर सबका जानता हूँ कि नहीं ये चोर है ये खूनी है ये करता है ये बुरा करता है, खाली हम देखता रहूं और जानता जो, तो उसमें चोर का भी फायदा क्या हुआ और मेरा भी फायदा क्या, खाली सारा दिन हम यही सोचता रहूं, ऐसा नहीं है, मैं जानता हूँ उसी जानने का फिर फायदा देता हूँ ना, फायदा देता हूँ तब तो तुम मुझे याद करते हो, गाते हो कि हे भगवान हाँ तुम ऐसा है तुम ऐसा मेरी महिमा करते, तो जरूर मैंने तुमको कुछ दिया है, तुम मेरे से कुछ पाया है, कभी भी कोई मनुष्य भी मनुष्य से कुछ लेते पाते है तभी तो एक दो की महिमा होती है ना, भाई गांधी भाई क्यों उसने हमारे लिए कुछ किया तभी तो हम उसकी महिमा करते हैं, नहीं तो उसने हमारे लिए कुछ नहीं किया होता तो हम उसको याद क्यों करते, उसका गाते क्यों, उसकी महिमा क्यों करते, तो एक दो के प्रति कोई कुछ करता है तभी उसकी महिमा है, तो परमात्मा को भी सभी याद करते हैं, प्यार करते हैं, प्रेम करते हैं, और जब भी दुख आता है तभी याद करते हैं, तो जरूर है उसने हमारे दुख के समय पर कोई ऐसी सहायता की है, तब तो हम उसको याद करते कि अभी तुम सहाय हो, और गाते भी ऐसे हैं कि सहाय हो, तेरी अभी सहायता की जरूरत है, अभी मनुष्य का काम नहीं चलेगा, अभी मनुष्य की सहायता है नहीं चल पा सकेंगी, तब फिर मुझे याद करते हो, और ऐसा होता है देखो जब सबसे दिल हट जाती है ना फिर भगवान याद आता है, कोई से नहीं होता है, बाप से भाई से इधर से सब तो फिर भगवान याद आता है, कहते देखो अभी तू ही है, सर से जब ईद नहीं बनती है या कोई ऐसी बात होती है तो भगवान याद आता है, तो उसकी माना ही है कि हमारे किसी से न प्राप्ति रही तब फिर भगवान के द्वारा प्राप्त हुआ है, तब तो वो याद आता है नहीं, तो एक ही वो सहारा है, इसीलिए बाप कहते हैं कि तुमको मनुष्य को मनुष्य के द्वारा वो चीज जो मेरे द्वारा डायरेक्ट मिलने की है वो नहीं मिल पाती, इसीलिए फिर तुम मुझे याद करते हो, फिर मैं आता हूँ तो अभी मैं आया हुआ हूँ अभी डायरेक्ट, तो ये अभी है डायरेक्ट, इसीलिए बाप कहते हैं अभी मैं भी देखो डायरेक्ट तुमको ये सब समझा रहा हूँ और तुम भी मेरे से अभी संबंध रिलेशन डायरेक्ट जो और जोर कर करके अभी मेरे से जो कुछ डायरेक्ट प्राप्ति है वो लियो, तो अभी लेना चाहिए ना, तो ये बुद्धि में आनी चाहिए कि ये हमारा कोई मनुष्य के द्वारा नहीं है, मनुष्य के द्वारा ऐसे नहीं समझना ब्रह्मा के द्वारा हमको मिलता है, नहीं ब्रह्मा भी उससे लेता है ना,
वो तो सिर्फ ऑर्गन्स का टेम्पररी परमात्मा सहारा लेता है बोलने के लिए, बाकी सुनाते तो वो है ना, ऐसे नहीं ब्रह्मा सुनाते हैं, ब्रह्मा के थ्रू, परंतु थ्रू मीन्स है इसका ऑर्गन्स का आधार लेते हैं, लेकिन सुनाता तो वो है ना, नॉलेजफुल जो गॉड है वो सुनाता है, और उसके साथ वो ब्रह्मा भी सुनता है, उसकी भी सोल है ना ब्रह्मा की, हाँ अब वो भी सुनती है और हम भी सुनते हैं, हम भी तो आत्माएं सुनती है ना, ये कौन सुनता है, आत्मा सुनती है। तो ये सभी चीजें बैठ करके बाप समझाते, जैसे तुम भी शरीर के द्वारा आत्माएं सुनती हैं, वैसे जिस शरीर में मैं आता हूँ उसको कान भी है ना, तो कानों से वो आत्मा सुनती है, मुख से मैं आत्मा बोलता हूँ, दो सोल है ना, दो आत्माएं हैं, तो एक ऑर्गन मैं ले लेता हूँ, परंतु किसी टाइम वो भी बोलता है, किसी टाइम मैं भी बोलता हूँ, ऐसे भी नहीं सारा समय मैं बोलता हूँ, चलो घंटा दे दे मुरली चलाई बाबा ने, वैसे भी नहीं है कि घंटा दे दे, हाँ कोई बाबा ने बोला, हाँ जो बाबा ने बोला नहीं, कभी बीच में ब्रह्मा भी, जैसे हम आत्मा भी बोल सकती है ना, हाँ अभी देखो ममा की आत्मा या जो भी टीचर्स हैं तो वो बोलती है ना, तो जैसे वो बोलती है वैसे ब्रह्मा भी तो बोल सकता है ना, ऐसे थोड़ी है कि बस ब्रह्मा के तन में वो ही बोलेगा, हाँ ब्रह्मा अपना भी तो नॉलेज जो धारण किया है वो सुना सकते हैं, जैसे हम भी धारण करके सुनाते हैं, तो इसी तरह से डबल सोल सुनाती हैं, पर तो ये समझना है कि कौन सी पॉइंट बाबा सुनाती है, जो नई बात होगी वो सुनाएगा, क्योंकि नहीं तो वो ही सुनाएगा नहीं, हाँ हम सुनी हुई सुना सकते हैं, तो हम सुनाएंगे सुनी हुई, भले थोड़ा अपना विचार सागर मथन भी करेंगे, कुछ ढंग से सुनाएंगे भाई दूसरों को जैसे हो इतना फर्क, लेकिन बातें तो उसके द्वारा मिली ना, जानकारी तो उनके द्वारा, भाई ये परमात्मा सर्वव्यापी नहीं है, जैसे ये नई बात है, ये जानकारी कहाँ से मिली, परमात्मा से, ये थोड़ी हम जानते थे, हाँ अभी बाकी समझाना है कि परमात्मा सर्वव्यापी नहीं है, उसमें फिर विचार सागर मथन हम कर सकती है कि अच्छा भाई ये आदमी को कैसे समझाएं, इसके बुद्धि में परमात्मा सर्वव्यापी है, इसको ऐसा बैठा हुआ है, इसका ये कैसे निकालें, तो उसकी तरकीब हम विचार सागर मथन कर कर करके अपने विचार से सुना सकते हैं, ऐसा हो सकता है, लेकिन ये परमात्मा सर्वव्यापी हमें तो नहीं पता था, ये तो उसने बतलाया ना, इसी तरह से जो नई बात है नई पॉइंट है बाबा देगा, कभी तरकीब भी नहीं समझाएगा, कभी नई बात भी देगा, कभी हम भी तरकीब निकालते हैं, कभी ये तो होता है, तो ब्रह्मा में भी ना ब्रह्मा की सोच और फिर बाबा की या शिव बाबा की सोच, तो दो है ना, तो कभी वो भी सुनाते हैं एक ही टाइम, एक पॉइंट वो सुनाएगा तो दूसरी पॉइंट वो भी सुना लेगा, वो भी कम थोड़ी है वो सुनाएगा, तो ये सभी होता है, परंतु ये ऐसी बात है जो देखने से समझ में नहीं आएंगी, आप सुनेंगे बाबा के मुख से मुरली तो ऐसे समझ में नहीं आएगा कि ये शिव बाबा बोलता है या ये ब्रह्मा बाबा बोलता है, कौन बोलता है, परंतु हाँ ये नॉलेज से बुद्धि से समझा जा सकता है, कोई देखने में कुछ नहीं आएगा, कहीं आते नहीं वाना है, नहीं वो समझते शायद दिखाई पड़ेगा अभी शिव बाबा बोलता है या ब्रह्मा बोलता है, या वो देखने लग पड़ते हैं ऐसे, परंतु वो देखने की तो कोई चीज नहीं है ना जो दिखाई पड़ेगा, नहीं ये बुद्धि से समझने की बात है, हम परमात्मा को भी देखने से नहीं समझते हैं, बुद्धि से समझते नहीं, जान करके नॉलेज से ज्ञान से, अगर ज्ञान नहीं है बतलाए ना इस चीज का हमको ज्ञान नहीं है, तो हम भले कितना भी देखें इसको लेकिन हमको नॉलेज नहीं है ये काहे के लिए चीज है, हाँ हाँ तो क्या करेंगे वो, हाँ कोई गांव वाले है बेचारे कभी उन्होंने ये देखा ही नहीं है, हाँ कोई गाँव वाले हो जिन्होंने कभी ये टेप मशीन और ये न देखी उसके आगे जा करके ये रखो वो कहेंगे पता नहीं ये क्या है, पता ही नहीं होगा ना, तो उसको थोड़ी वैल्यू होगा इसका, हाँ इसी तरह से जो पहले नॉलेज चाहिए ना कि भाई इसका क्या है इसकी वैल्यू क्या है इसे क्या काम होता है इसे क्या, तो उसका कद्र रहेगा उसका पता रहेगा, तो इसी तरह से पहले ज्ञान, तो हमको भी परमात्मा ज्ञान से जाना जाता है, वो अपना परिचय देता है कि मैं क्या हूँ कैसा हूँ तभी, लेकिन देखें ऐसे तो बहुत आत्मा के परमात्मा के साक्षात्कार तो भक्ति मार्ग में भी करते हैं, फिर क्या हुआ, तो साक्षात्कार से सिर्फ काम नहीं चलता, उसका ज्ञान चाहिए ना, इसी तरह से बाप कहते हैं कि हाँ ये भी बातें ज्ञान से जानी जाती हैं, कोई देखने से पता नहीं लगता है लेकिन बुद्धि से समझा जाते हैं कि ये बात, हाँ ऐसा लगती है ये शिव बाबा का बोल रहा है ये ब्रह्मा का है, समझी जा सकती है, तो ये सभी चीजें बहुत समझने की हैं और समझ कर कर करके और फिर धारण करने की है, तो अभी बैठ कर करके बाप समझाते हैं कि अभी मेरा डायरेक्ट है तुमसे रिलेशन संबंध, अभी मैं डायरेक्ट सुनाता हूँ और तुम भी मेरे से डायरेक्ट रखो,
अभी किसके थ्रू तो नहीं ना मनुष्य के, अब डायरेक्ट, इसीलिए हमारा लेना देना डायरेक्ट उसके साथ है, जो हम करते हैं अभी उनके साथ में करते हैं, तनसे मनसे धनसे अभी उनके साथ करते हैं नहीं, तो उनके साथ करते हैं तो उनके द्वारा डायरेक्ट करने में फायदा है, इनडायरेक्ट में भी हमको कुछ ना कुछ फायदा मिल ही जाता था, अभी तो डायरेक्ट करते हैं तो उसका और इंटरेस्ट हाँ ज्यादा मिलेगा ना, हाँ एक का 10 गुना 100 गुना 1000 गुना ज्यादा मिलेगा, क्योंकि डायरेक्ट उसका हम संबंध जोड़ करके उसके साथ सौदा हाँ डायरेक्ट करते हैं, तो अभी हम सौदा डायरेक्ट करते हैं, एक्सचेंज करते हैं, और बाप कहते हैं बच्चे पुराने लियो और नए लियो, एक्सचेंज सब एक्सचेंज, बॉडी एक्सचेंज, हाँ आत्मा भी इम्प्यूरिफाई से प्यूरिफाई सब एक्सचेंज है, उससे हमको सब सारा संसार एक्सचेंज में मिलता है, तो अभी उसकी एक्सचेंज में लेना, देखो वो तो बड़ा धनी कहो क्या कहो उसको, धनी भी क्यों कहे, उसके पास तो सब अच्छा है ना, इसीलिए उसके पास तक उसकी से हम लेते हैं तो हम कितने भरपूर हो जाते हैं, इसीलिए कहते हैं झोली और झोली भरते है ना कि भगवान दियो करें, तो इसी झोली में नहीं है ये हमारा, ये झोला है ना बुद्धि झोला है, उसमें नॉलेज भरते हैं, उसी से फिर हम आत्मा सदा प्रलंबित सुख की लेते हैं, तो आत्मा का झोला ये नहीं है, ये तो शरीर का झोला है, आत्मा का झोला बुद्धि है, जिस बुद्धि में हम ये सब भरते हैं, जो संस्कार भर के जाते हैं वो फिर हम संस्कारों की प्रलंबित लेते हैं, तो अभी उसमें भरना है नहीं, आत्मा में मन बुद्धि जो है उसी में सब भर के ले जाना है, तो आत्मा में कैसे भरा जाता है वो बैठ सके बाप, अभी इतनी छोटी सी आत्मा में देखो कितना सब 84 जन्मों का पाठ और कितना ये सब है, तो छोटा सी वो देखो कहते नहीं ये एटॉमिक बॉम्ब से, वो कहते है जरी कण है क्या, इतनी चीज बिल्कुल छोटी, लेकिन पावर देखो उसकी कितनी है, जैसे इतनी छोटी की वो पावर है, वैसे ये भी आत्मा इतनी छोटी की बड़ी पावर है, इसमें कितना पार्ट कितना जन्मों का ये सब चलता है, तो बाप बैठ करके अभी समझाते हैं कि बच्चे ये अभी आकर करके तुम्हारा लास्ट जन्म का हिसाब रहा है, अभी इसमें फिर तुम्हारा सारा जन्मों का अभी फिर नया खाता भरता है, वो कैसे भरता है फिर अभी नया खाता को बैठ करके बाप दिखलाते हैं कि कैसे भरो, भरो तो ऐसा भरो जिसमें तुम सदा सुख पाते चलो, तो अभी फिर हाँ अपने को नया भरने का है, तो अभी ये सब अपने को एक्सचेंज कर करके पुराना एक्सचेंज और नया लेना है, तो अभी एक्सचेंज सौदा है नहीं हाँ, वो एक्सचेंज सौदे करते हैं नहीं बहुत, हाँ पुराने बर्तन लेते हैं नए देते हैं, कहीं एक्सचेंज सौदे होते हैं ना, तो ये भी एक्सचेंज सौदा है, इसीलिए कहते ये दे सेट सभी संबंध जो भी कुछ है, ये पुराना मुझे दियो मैं तुमको दे, और दे सेट सभी संबंध सब नया दूंगा, तो ऐसा सौदा करने में कोई नुकसान है बड़ा फायदा है, तो इसीलिए ऐसे फायदे को पाने के लिए आगे बढ़ना चाहिए, इसमें नुकसान ही क्या पड़ता है, तो ये एक्सचेंज सौदा है, तो एक्सचेंज करो, इसमें रखा ही क्या पुराना, दे में क्या है रोगी दुखी ये फलाना देखो अकाले मृत्यु, हम अगर इसी देह से ममत निकाल करके और देह सहज संबंधों से ममत निकाल करके अभी हम बाप के हो जाएंगे तो फिर हमको एक्सचेंज में दे भी अच्छी मिलेंगी हाँ, और फिर हमको सारा संबंध देखो लक्ष्मी नारायण का संबंध कितना अच्छा है, ऐसा संबंध मिले पति पत्नी और बाप बेटे हाँ और सभी ऐसे, तो ऐसे संबंध मिले तो अच्छा है ना, इसमें हम सदा सुखी रहेंगे, इसमें तो दुखी दुख है ना, राजा प्रजा सब संबंध अच्छा हो जाएगा ना, ऐसे मनुष्यों की इन्हीं के हम राजा प्रजा होकर करके यहाँ सुख पाए तो देखो कितना सुख हो जाएगा, इसमें कभी होगा अन्न नहीं मिलेगा, कभी यहाँ कोई दुख होगा या कहीं बातें हो कुछ नहीं, कुदरती आपदाएं भी कंट्रोल में हा? यानी वो भी सतो प्रधान, कोई कभी ऐसा नहीं फ्लड्स हो जाए फिर हमारा अन्न चला जाए नहीं, कभी इसके ताकत से ऐसो के फिर हमारा सब प्रकृति भी पूरी सर्विस करती है, क्योंकि हमारे कर्म श्रेष्ठ की प्रलंबित रहती है ना, तो इसीलिए बाप कहते हैं तो देखो तुम सातवाड़े सब संबंध कितना अच्छा बनाता हूँ, सब सुख है तुमको, कोई लड़ाई नहीं कोई झगड़े नहीं कोई अशांति नहीं कोई दुख नहीं है, तो कोई दुख ना हो तो ये अच्छा है ना, ऐसे नहीं थोड़ा सुख हो फिर दुख हो फिर सुख हो ऐसी नहीं, फिर उसमें तो सुख लगता ही नहीं है ना, धन होगा फिर कोई शरीर का रोग होगा तो सुख लगेगा थोड़े ही ना, धन होते फिर दुखी,
अच्छा धन होगा, कोई बच्चा ऐसा होगा हाँ नालायक, तो फिर तो भी हाँ दुखी, हर तरह के दुख हो जाते हैं ना। तो बाप कहते हैं बच्चे तो मैं तो अभी तुमको सब कंप्लीट देता हूँ, जिसमें तुम सदा सुखी रहो, कोई भी दुख की नहीं, कोई चिंता नहीं, कोई फिक्रात नहीं, मरूंगा कुछ करके जाऊं या ये करूं या अपना दीवा जगाऊं या अपना कुछ करूं, ये भी चिंता नहीं। जैसे कर्म श्रेष्ठ की जन्म जन्मांतर की प्रालबद्ध है, उसमें ये भी नहीं कि हमको कुछ करके जाऊं, अपनी तो अभी तो बहुत जन्मों का बनाया है ना, वो चलता रहता है, खाते रहते हो, तो उसमें वो भी चिंता नहीं। तो ये सभी चीजें बैठ कर करके बात समझाते हैं कि एक ही बार मैं तुम्हारा इतना बना लेता हूँ और इतना बल देता हूँ जिसमें तुम बहुत जन्मों तक खाते और आराम से चलते रहो सब तरह से। तो ये सब इतना फायदा मिल जाए तो अच्छा ही है ना। तो ऐसे फायदे का काम अथवा ऐसा सौदा करने में फिर थोड़े ढीला रहना चाहिए हा? नहीं, उसमें चुस्त रहना चाहिए। ये एक्सचेंज सौदा सबसे अच्छा है, इसीलिए परमात्मा को सौदागर भी कहते हैं, रत्नागर भी कहते हैं, जादूगर भी कहते हैं। देखो जादू है ना इसका बड़ा, क्या से क्या बना लेता है। जैसे जादूगर कागज से या नोट बना देते हैं हाँ, और इसे पत्थर से पैसे बना लेते हैं, कई चीजें ऐसी हैं एक्सचेंज में बना लेते हैं। तो ये बाप कहते हैं मैं देखो तुम पत्थर बुद्धि को पारस बुद्धि बना लेता हूँ, क्या से क्या। तो ये है जादूगरी ना, सच्ची जादूगरी तो ये है प्रैक्टिकल, वो तो टेम्पररी हाँ। और उसे क्या है, अगर ऐसे हो ऐसे कोई साहूकार बने कागज से पैसा बना लेवे तो फिर गवर्नमेंट तो उसको अच्छा फायदा रखे, सबको कहे जादूगरों को इकट्ठा कर देवे और कह देवे कि हमारे यहाँ पैसा बना के दियो हाँ, काम चलता है, बंद रहता तो नहीं चलता ना। तो ये सभी चीजें बैठ कर कर करके बाप अच्छी तरह से समझाते हैं कि बच्चे ये प्रैक्टिकल तुम्हारा जो बनता है वो सदा सुख पाने की चीज। तो अभी सदा सुख पाने की जो चीज मिली है उसको लेकर कर करके और बाप से अपना सदा सुख प्राप्त करना है। तो ऐसे पुरुषार्थ में लगे रहो, इसमें कोई भी सुस्ती नहीं हा? कोई गफलत नहीं, कोई ठंडा पुरुषार्थ नहीं, तेज पुरुषार्थ, ये रफ्तार तेज चलनी चाहिए, ये अपना ध्यान रखना चाहिए। और अपने में कोई खामी हो क्रोध की, लोभ की, मोह की, काम की हा? जो भी खामी हो, खामी समझते हो नहीं, जो भी अपने में बुराइयां हो वो बुराइयां निकालनी चाहिए, अपने में रखनी नहीं चाहिए। अगर कुछ वीकनेस हो नहीं निकल पा सकती है तो फिर उसका श्रीमत लेनी चाहिए हाँ, तो उसका मिलेगा राय मिलेगी इस खामी को तुम ऐसा करो। जैसे डॉक्टर पेशेंट होता है, कोई ऐसा अच्छा कोई दवा मिलती है परंतु फायदा नहीं पड़ा तो फिर डॉक्टर को बतलाने से फिर एक्सचेंज कर देगा नहीं दवाई हाँ। तो अच्छा भाई तुमको इससे नहीं हुआ, चलो अभी इंजेक्शन, लिक्विड से नहीं हुआ चलो इंजेक्शन, इंजेक्शन से नहीं हुआ तो चलो ये दूसरी दवाई, फिर एक्सचेंज करेगा तो दूसरी कोई मिल जाएगी। तो फायदा तो ऐसे ही मिलना है ना, और तो कहाँ से मिलना है। चलो ये डॉक्टर छोड़े फिर दूसरा डॉक्टर ले हा? उसमें तो बहुत डॉक्टर है, एक छोड़ेगा चलो दूसरे से ले लेगा, इधर तो है ही एक, इसका इलाज करने वाला ही एक है और अथॉरिटी वो ही है, उससे ही होने का है, ऐसे नहीं है कि होने का नहीं है, होने का भी उससे ही है, परंतु कोई ऐसी तरह से उससे अपना इलाज लेवे ना। इसीलिए बाप कहते हैं कि देखो सब, मुक्ति भी मैं देने वाला, जीवन मुक्ति भी मैं देने वाला, दोनों मैं देने, चलो तुम मुक्ति चाहो तो भी मेरे से हा? उसे मेरे से फायदा मिलेगा नहीं। इसलिए बाप कहते बच्चे अभी मेरे साथ संबंध जोड़ने से तुमको फायदा ही फायदा है, नुकसान की तो बात ही नहीं है, थोड़ा भी तो भी फायदा है, बहुत तो फायदा ही है, तो फायदा तो मेरे से ही मिलना है ना, इसीलिए फायदा क्यों नहीं लेते हो। उसमें ढीले नहीं, उसमें पुरुषार्थ ढीला नहीं रखने का। तो ये सभी चीजें हैं जिसको बहुत अच्छी तरह से समझते और अपने पुरुषार्थ को आगे रखने का है, इसको कहेंगे पुरुषार्थी। बाकी ऐसे नहीं है काम तो पुरुषार्थ थोड़ा बहुत करते ही रहते हैं, नहीं करना तो फिर जितना लेना है वो अपना एम रखना चाहिए, हमको लेना इतना है, माल इतना है, उसमें से हमको लेना है, ऐसे नहीं थोड़ा लिया ये भी अच्छा हा? नहीं, लेना तो जितनी है उसमें से हमको लेना चाहिए, जब चांस है इतने लेने का तो क्यों नहीं ले रहे, तो उसको कहेंगे ये लेने वाला अच्छा है, बाकी जरा सा ले लिया तो क्या हुआ, वो भी कहेंगे अरे तुम्हारे माल इतना मिलता है तुम लेता इतना है, अरे तेरे से किस्मत में नहीं है। उसी समय ऐसा कहने में आता है किस्मत नहीं है, तुम कोई कम वक्त हो, तुम्हारे आगे इतना वक्त आया और तुमने लिया इतना हा? तो कहेंगे अरे तुम्हारे तो किस्मत में नहीं है शायद, ऐसा कहा जाता है। तो अभी बाप हमारे सामने इतना आया हा? और हम उसे इतना लें जरा सा तो क्या कहेंगे, कम वक्त, ऐसा थोड़ी बनना चाहिए, लेना तो पूरा लेना,
और लेना ही चाहिए। ऐसा भी नहीं है कि लेना तो पूरा लेना, नहीं तो नहीं लेना। कहीं पर ऐसे भी महामूर्ख निकलते, इसको फिर कहेंगे महामूर्ख। हाँ मूर्ख तो पहले ही है, पर वो समझते हैं कि इतना लेवे तो उससे तो न लेवे तो अच्छा है। हाँ तो ऐसे भी महामूर्ख, उसको फिर कहेंगे क्या महामूर्ख। हाँ ऐसे तो नहीं है ना, मूर्ख तो पहले ही है कि हम माया के संग में खो बैठे हैं, परंतु मिली चीज के में से चलो इतना नहीं तो थोड़ा भी वो भी तो ठीक है, परंतु बाप फिर समझाते हैं कि इसने इतने में खुश नहीं होना है, तो न महामूर्ख बनो न कम वक्त बनो, समझा। तो ऐसा भी नहीं बना है, इसीलिए अपने समझ को अच्छी तरह से रखते और अपना पुरुषार्थ करने का, ऐसे पुरुषार्थ करते आगे बढ़ो। अच्छा आप लोगों का टाइम हुआ है, चलो आज देखो बाबा की टोली आई है, मालूम है। हाँ बाबा ने टोली भेजी है बेंगलोर वासियों के लिए, दिल्ली से। हाँ दिल्ली से एक आया है गोप, वो ले आया है। तो देखो बेंगलोर वासियों को बाप दादा हाँ कितना याद करती हैं, कितना प्यार करती हैं, आप लोगों के लिए टोली भेजी है, इसलिए आज हम खिलाते हैं आप लोगों को। बाबा की टोली है ना, बाबा ने प्यार से भेजी है, फिर हम भी प्यार से खिलाएंगे ना। तो आज हम खिलाते हैं, ठीक है। चलो।